जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त बिल्कुल खैरियत से होंगे और अपने तमाम नए आने वाले दोस्तों को अपने चैनल फॉल्ट कोड विद हमजा में वेलकम करता हूँ। ये जो आप गाड़ी देख रहे हैं ये Subaru है 2008 मॉडल। गाड़ी में एक प्रॉब्लम आ रही है, वो सबसे पहले आपको बताता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है। गाड़ी में चेक इंजन लाइट ऑन है और बहुत ज़्यादा गाड़ी में जो है मिसफायर आ रहा है और गाड़ी की 2 से 3 मरतबा पहले कोयल जो है वो एक काम नहीं कर रही, वो बदली गई है। ये देखें जी, गाड़ी के आप RPM देख रहे हैं, RPM बहुत ज़्यादा इसके कम RPM है और साथ में इसके चेक इंजन है। चेक इंजन में इसके 10 से 12 सेंसर जो हैं वो बता रहा है कि इसमें काम नहीं कर रहे, लेकिन हमारी जो मिसफायर है और जो आ रहा है उसकी वजह ये है कि इसमें एक कोयल जो है वो इसकी काम नहीं कर रही। तो उसमें आपको बताता हूँ कि क्या मैंने चेक किया जिसकी वजह से इसकी कोयल काम नहीं कर रही। ये देखें जी, इसका जो इंजन है ये आप देख रहे हैं, इंजन इसका देख रहे हैं, इसका बिल्कुल वाइब्रेशन सा कर रहा है। देखें इसका इंजन जो है वो वाइब्रेशन कर रहा है बहुत ज़्यादा, और इसकी कोयलें जो हैं वो बिल्कुल एक ऐसी जगह पर लगी हुई हैं जो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग है। आपको मैं चेक कराने की कोशिश करता हूँ। तो बिल्कुल इसकी नीचे इसकी जो है देखें, ये कोयल इसकी लगी हुई है बिल्कुल साइड पर, 2 इस साइड पर लगी हुई हैं और 2 दूसरी साइड पर लगी हुई हैं। तो ये तीनों कोयल जो हैं वो ठीक है, और जो हमारी ये कोयल है इसमें 4 नंबर या 2 नंबर कह लें, इसमें 2 इस साइड पर पिस्टन है और 2 साइड पर। तो जो इस साइड की हमारी 2 नंबर कोयल है उसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि वो कोयल लगाते हैं और 2 मिनट बाद वो कोयल जल जाती है। कस्टमर की कंप्लेंट ये है कि 2 मिनट बाद वो कोयल जो है हमारी जल जाती है। ये आप देख रहे हैं, ये इसकी कोयल है। ये पहले भी कस्टमर जो है वो 3 कोयल जो है इसकी चेंज करा के आ चुका है, ये आप देख रहे हैं, और उसने चेक नहीं कराया कि गाड़ी में प्रॉब्लम क्या आ रही है जिसकी वजह से कोयल हमारी जल रही है। लेकिन उसने 3 कोयलें चेंज की हैं और उसके बाद भी ये सेम प्रॉब्लम इसकी आ रही थी। तो ये देख रहे हैं, ये थोड़ी सी ऊपर से भी उभर गई है और ये नीचे से भी ये ब्लैक हो रहा है। तो एक कोयल इसकी और जो है पड़ी हुई है इसमें गाड़ी में, तो वो भी आपको चेक करा देता हूँ। ये आप देख रहे हैं जी, ये मुकम्मल तौर पर जल चुकी है। ये आप देखें तो ये मुकम्मल तौर पर जल चुकी है। तो गाड़ी में जो मैंने इसका अभी तक चीज़ें चेक की हैं वो सबसे पहले आप तक शेयर कर देता हूँ। ये देखें जी, इसका ग्रिप है। गाड़ी को मैं बंद कर लेता हूँ और आपको इसकी स्प्लाइस चेक करा देता हूँ। ये तो इसका कोयल का जो है ग्रिप है हमारा, और इसमें देखें ये यहाँ लॉक है और यहाँ लॉक से 1 नंबर 2 और 3 जो हमारा 1 नंबर है यहाँ से इसमें पल्स है, इसमें जो हमारी कंप्यूटर से पल्स आते हैं वो इसमें आते हैं, और 2 नंबर हमारी ग्राउंड है और 3 नंबर हमारी इग्निशन है। तो जो ग्राउंड और इग्निशन में स्विच ऑन है तो वो चेक करा देता हूँ, और जो इसमें पल्स आ रहे हैं वो मैं मल्टीमीटर से आपको चेक कराता हूँ। गाड़ी का इग्निशन मैंने ऑन किया और आपको जो कोयल में इसकी करंट वगैरह आ रही है सप्लाईज वो चेक करा देता हूँ। तो 3 नंबर हमने इग्निशन चेक करना है। ये देखें जी, 3 नंबर में इग्निशन आपको चेक करा देता हूँ। ये देखें जी, 3 नंबर इग्निशन हमारा आ रहा है, और जो टेस्टर है वो मैंने ग्राउंड पर लगाया हुआ है, और 3 नंबर हमारा जो है वो ग्राउंड आ रहा है। और इसको मैं जमा पर लगाता हूँ और आपको इसमें ग्राउंड जो है 2 नंबर वो भी मैं चेक करा देता हूँ। तो जब भी आप ये चेक करें तो उसको बहुत ध्यान से करें, क्योंकि अक्सर बाद इसकी वायरिंग शॉर्ट होने से भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो ये 2 नंबर मैं यहाँ से इसका ग्राउंड जो है वो भी आपको चेक करा देता हूँ। देखिए ये 2 नंबर ये हमारा ग्राउंड आ रहा है। तो अब इसमें इग्निशन और ग्राउंड आ रहा है, और 1 नंबर जो वायर है इसमें हमारा आना है जी पल्स, तो वो भी आपको चेक करा देता हूँ। दूसरी जो हमारी कोयल है उसमें कितने पल्स वगैरह आ रहे हैं, और जो हमारा ये कोयल है इसमें कितने पल्स आ रहे हैं। यहाँ से मैं मीटर को 20 पर सेलेक्ट करता हूँ। ये देखें जी, मीटर को मैंने 20 पर सेलेक्ट किया हुआ है, और एक वायर जो है इसकी ग्राउंड कर देता हूँ मैं यहाँ से पहले ही, ताकि जब मैं गाड़ी को स्टार्ट करूँ तो प्रॉब्लम ना बने जी। तो गाड़ी को मैंने स्टार्ट किया हुआ है, ये मीटर को मैंने 20 पर सेट किया हुआ है। ये आप देखें मल्टीमीटर मेरा, और इसमें ये देखें जी, ये 14 वोल्ट है इसमें। अब 1 नंबर जिसमें हमने पल्स हमारे आने हैं वो सबसे पहले मैं यहाँ से लगाता हूँ और आपको चेक करा देता हूँ कि हमारे पल्स जो हैं वो किस तरीके से आ रहे हैं, जिसकी वजह से हमारी कोयल जा रही है। ये देखें जी, इसके जो वो पल्स आना है वो बिल्कुल 1 वोल्ट होता है, 1 वोल्ट से कम इसके पल्स आते हैं। लेकिन आप देख रहे हैं 3.45 इसमें वोल्ट आ रहे हैं, 3 पॉइंट के रिलेटेड इसमें करीबन वोल्ट इसमें आ रहे हैं, यानी कि इसमें डायरेक्ट वोल्ट आ रहे हैं। ये देख रहे हैं आप, ये 3 पॉइंट समथिंग इसके वोल्ट हैं जो कि डायरेक्ट आ रहे हैं, जिसकी वजह से जो ही कोयल लगाते हैं 2 से 3 सेकंड के दौरान हमारी ये कोयल जो है वो जल जाती है। तो अब मैं आपको दूसरी जानब जो इसकी कोयल लगी हुई है जो जिसमें पल्स आने हैं वो भी आपको चेक करा देता हूँ कि इसमें कितने पल्स आने चाहिए। तो ये नीचे लगी हुई है कोयल, ये भी आपको दिखा देता हूँ। ये बहुत ज़्यादा के डिस्टर्बिंग सा इसमें एरिया है यहाँ नीचे,
इसमें यहाँ कोयल लगी हुई है। तो यहाँ से मैं एक का ग्रिप उतार दूँ। ये देखें जी, ये इसका ग्रिप उतारा। गाड़ी पहले से ज़्यादा मिसफायर आ चुका, लेकिन ये आपको समझाने के लिए कि इसमें कितने वोल्ट आने चाहिए। इसके जो पल्स हैं, ये जी ये इसका लॉक है और ये इसका 1 नंबर है। तो यहाँ से मैं इसका 1 नंबर पर आपको पल्स चेक करा देता हूँ कि हमारा जो वो पल्स है वो कितने आने चाहिए और किस स्पीड से आने चाहिए। देखें जी, ये मैंने लगा दिया हुआ है इसका 1 नंबर पर मैंने लगा दिया हुआ है और ये इसके पल्स आ रहे हैं। ये आप देख रहे हैं, ये मुसलसल चेंज हो रहे हैं। इसके पल्स जो है वो मुसलसल चेंज होने चाहिए। यहाँ से ये देख रहे हैं, ये 1 वोल्ट से कम इसके रहने चाहिए और 1 वोल्ट से ये कम है। देखें, ये कम ज़्यादा 1 वोल्ट से कम ये जा रहे हैं। ये देख रहे हैं 1 वोल्ट से कम तकरीबन इसके वोल्ट आ रहे हैं और ये इसके पल्स हैं। आप इसको टेस्टर से मत चेक कीजिएगा, क्योंकि अगर आप टेस्टर से चेक करेंगे तो इसको जलने का भी खतरा होता है। अगर आपके पास LED टेस्टर है तो उससे आप इसको चेक कर सकते हैं। तो अब आपको दूसरी साइड का भी मैंने चेक करा दिया कि इसको 1 वोल्ट से कम होना चाहिए और इस साइड पर हमारे 3 वोल्ट से ज़्यादा हैं। तो इसका तरीकाकार ये है कि आपने तीनों वायरें चेक करनी है। जो हमारा 1 नंबर वायर है, ये आपने चेक करनी है कहीं से हमारी वायर शॉर्ट तो नहीं है। अगर शॉर्ट नहीं है तो फिर आपने इसको कंप्यूटर तक इसकी तीनों वायर जो इसकी कॉइल की वायरें हैं वो आपने ट्रेस करनी है। तो इसका मैंने कंप्यूटर वगैरह जो है वो उसके कवर उतारे हुए हैं कुछ, और अभी एक बाकी है। तो ये जी इसका कंप्यूटर लगा हुआ है। यहाँ से 3-4 तारें इसके मैं ट्रेस करता हूँ, चेक करता हूँ और आपको भी बताता हूँ कि कैसे आपने इसकी वायरिंग को चेक कर सकते हैं। किसी भी गाड़ी की कोई भी अगर फॉल्ट आ रहा हो तो वायरिंग कैसे आप चेक कर सकते हैं वो भी आपको कंप्यूटर तक चेक करके बताता हूँ जी। तो अब मैंने इसका कंप्यूटर जो है वो खोल लिया और इसका वायरिंग चेक करने का तरीकाकार आपको बताता हूँ। ये देखें, 1 नंबर पर मैंने ये वायर लगा दी है। ये आप देख रहे हैं 1 नंबर पर इसमें मैंने ये पिन लगाई है और इसको अब वायर को हमने ट्रेस करना है। इसके सेम कंप्यूटर तक जो है इसकी वायर जा रही है वो आपने चेक करनी है। और सबसे पहले जो आपने चीज़ चेक करनी है कि वो ये देखना है कि हमारी वायरिंग कहीं से हमारी कोई शॉर्ट वगैरह तो नहीं हो रही जिसकी वजह से इसमें वोल्ट ज़्यादा आ रहे हैं। तो ये यहाँ से मैंने इसको लगा दिया हुआ है और इसको चेक करने का तरीका आप टेस्टर से भी चेक कर सकते हैं। तो अगर आपके पास टेस्टर से अच्छा, अगर आपके पास मल्टीमीटर हो तो उससे आप बिल्कुल एक्यूरेट तरीके से वो चेक कर सकते हैं। तो अगर आपके पास डायाग्राम है तो वेल एंड गुड है, डायाग्राम से बहुत इजीली आप ट्रेस कर पाएंगे जल्दी से। अगर आपके पास डायाग्राम नहीं है तो फिर आपने इसका ये देखें कंप्यूटर है और ये तमाम इसके ग्रिप हैं। ये 4 ग्रिप दिख रहे हैं आपको। ये चारों ग्रिपों में आपने एक एक पिन में लगाते जाना है इसका मल्टीमीटर का जो वायर है और चेक करना है। जहाँ इसकी आपकी वायर जो है वो कंटिन्यूटी यानी कि साउंड आने लगा, बजर इसकी ऑन होगी, समझे आपकी वायर जो है वो ट्रेस हो गई है और इसकी वायर अब जो बिल्कुल ठीक है। ये यहाँ से मैंने कंटिन्यूटी पर सेट किया हुआ है। ये देखें जी, कंटिन्यूटी पर मीटर मेरा सेट है और ये इसकी इस तरह बजर आएगी। तो ये आपने इस तरीके से इसकी वायरिंग चेक करनी है। अगर ये तमाम आपने वायरें चेक की हैं लेकिन बजर आपकी नहीं आ रही तो फिर हो सकता है आपकी वायरिंग शॉर्ट और रास्ते से कट गई हो। तो ये तरीकाकार है जी। मैं इसके ग्रिप उतारता हूँ और फिर आपको इसकी वायर जो है वो ट्रेस करके बताता हूँ जी। तो अब हमारी जो वायर आ रही थी वो ट्रेस हो चुकी है। ये इसमें ग्रिप है, एक एक पिन करके मैंने चेक की है। तो ये इसमें वायर ये आप देख रहे हैं बजर आ रही है और ये हमारी जो वायर है वो ट्रेस हो चुकी है। तो ये हमारी वायर जो है ये वायर है जी। ये यहाँ से इसमें आपको चेक करवा देता हूँ। ये वाइट में ग्रीन कलर की वायर थी, वाइट में ग्रीन कलर की। तो वो वायर हमारी बिल्कुल ठीक है। एक में वैसे ही इग्निशन आ रहा था, एक में ग्राउंड था, तो 2 वायरें हमारी ठीक थी और एक हमने पल्स वाली चेक करने से जो कंप्यूटर तक आ रही थी तो वो हमारी वायर बिल्कुल ठीक है। ये इसमें वायर है जी, ये वाइट में ग्रीन। तो वायर हमारी ठीक है। अब हमारा जो मसला आ रहा है वो इसके कंप्यूटर में आ रहा है और कंप्यूटर में इसका ओपन करता हूँ और आपको चेक कराता हूँ कि इसके कंप्यूटर में क्या इसका ख़राब हो सकता है इसका कंप्यूटर जी। तो ये इसका कंप्यूटर है और कंप्यूटर रिपेयर हो चुका है। इसके बाद मैंने आपको लगा के चेक ही कराना है कि इसमें जो पहले 3 वोल्ट आ रहे थे वो अब इसमें बाकायदा पल्स आएंगे, जिसकी वजह से हमारा कंप्यूटर में मसला आ रहा था। वो कोयल हमारी 2 से 3 जो है वो जल चुकी थी। ये इसका कोयल का जी लगा हुआ है, प्रोसेसर कह रहे हैं या इसका यूनिट कह रहे हैं, यहाँ से इसने जाना है और ये यहाँ से इसका जो है वो डैमेज हो चुका था। ये अभी रिपेयर की है। अभी मैंने वायर लगाई है दोनों साइड पर। तो शायद कैमरे में सही नज़र ना आ रहा हो, लेकिन ये आप मैग्नीफाइंग ग्लास होगा तो उससे आपको सही अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या मैंने किया है। ये देखिए, मैंने इसकी वायर जो है वो टूट की थी इसकी मेन प्रोसेसर की दोनों तरफ से। तो वो मैंने अब दोनों तरफ से ये ब्रिक वायर जॉइंट की है अब कनेक्शंस पर और अब मैं लगा के कंप्यूटर आपको चेक कराता हूँ जी। तो कंप्यूटर रिपेयर हो चुका है और मैंने इसकी वायर में जो है वो देखें इसमें लगाया हुआ मल्टीमीटर और जनाब इसके पल्स चेक कराता हूँ। इसको मैंने 2 पर सेट किया हुआ है। ये आप देखेंगे 2 पर, तो इसको 1 वोल्ट से नीचे इसमें पल्स आने चाहिए।
तो ये तो देख रहे हैं ये जी 1 वोल्ट से नीचे ये आप देख रहे हैं ये वोल्ट आ रहे हैं, सही है। तो यानी कि अब हमारा जो है कंप्यूटर ठीक हो चुका है, यानी कि पहले इसमें 3 वोल्ट आ रहे थे, अब ये इसका ठीक हो चुका है। और अब हम इसकी कोयल ये लेके आए न्यू। जब आपकी कोयल एक मरतबा ख़राब हो जाए तो दोबारा उस कोयल को ना लगाएं, उससे आपका कंप्यूटर भी चल। जी जो आप गाड़ी आप देख रहे हैं ये बिल्कुल गाड़ी ओके हो चुकी है और बाहर मैंने कील इसकी लगा दी हुई है और गाड़ी जो है बिल्कुल ओके है जी, गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके साथ भी इस तरह का मसला आ रहा हो तो आपने जो चीज़ें आपको मैंने बताई हैं, इसकी वायरिंग, इसकी कोयल, इसके करंट पल्स आपने जिस तरीके से चेक करने हैं। वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आप दोस्त जो भी अगर इस तरह का फॉल्ट आ रहा हो तो आप भी इसको स्टेप वाइज चेक करें और अपना जो भी आपकी गाड़ी में प्रॉब्लम आ रही है उसको आप फाइंड आउट कर सकें। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अपने फैमिली का, अपने दोस्तों का ख्याल रखें। इंशाल्लाह मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।